अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है तो बाज बनो, बाज। भोसड़ी के लौंडिया बाज नहीं। ये तीनों अपनी माँ की बातें सुनकर फुल जोश में आ जाते हैं और एक एक करके जाने लगते हैं। पर एक बच्चे की तो फट जाती है, वो जा ही नहीं रहा था। नहीं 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 नहीं। पर उसकी माँ का दिमाग खराब हो जाता है। वो एक लात मारती है तो ये साला आसमान की सैर करने लगता है, पर ये तो अभी भी ना कर रहा था। पर ये साला उड़ने लगता है। इधर पे ये खरगोश मजे से गाजर ठूंस रहा था, पर ये नालायक बादल में से खरगोश को चुपचाप देख रहा था और उड़ते उड़ते खरगोश के पास जाने लगता है। खरगोश उसे देखकर अंदर धंस जाता है। कितने मनुष्य लगे, खौफनाक डकैत।